और यहाँ से देखिए मुझे मीडिया ऑडियो, और इसको हम बंद कर देंगे तो मेरा फ़ोन में ब्लूटूथ कनेक्ट होगा लेकिन उसमें साउंड नहीं आएगा। और इस तरह प्रॉब्लम देखने को मिलता है आपका एयरबड ब्लूटूथ कोई कंपनी का है, ये आपका कनेक्ट है लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है, कनेक्ट होने के बाद इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। इस तरह कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो आपका प्रॉब्लम यहीं से आ रहा है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं मीडिया ऑडियो। और इसको हम जैसे बंद कर देंगे तो इससे क्या होगा, इसमें साउंड नहीं आएगी। जैसे इसको हम चालू कर देंगे तो इससे मेरा कनेक्ट है लेकिन मेरा साउंड आना की स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन एक और सेटिंग इसी तरह, ये दोनों सेटिंग को करेंगे तभी आप लोग ठीक कर पाएंगे। और आप लोग का फ़ोन में इस तरह प्रॉब्लम देखने को मिलता है, ब्लूटूथ आप लोग कनेक्ट करें लेकिन उसमें आप लोग को साउंड नहीं आ रहा है। तो इसी के बारे में आज आपको बताने वाले, आपको हम ठीक करके दिखाने वाले हैं। एक सेटिंग तो दिखाएं और एक सेटिंग और है जहाँ से उसको आप लोग इसी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले फ़ोन सेटिंग को आप लोग को ओपन कर लेना। जैसे आप लोग फ़ोन सेटिंग को ओपन कर लेंगे तो आपके सामने खुले कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा। जब भी आपको इस तरह इंटरफेस देखने को मिलेगा, इसके बाद आपको क्या करना, आपको सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे। तो जैसे आप लोग को नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे तो नीचे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। और आपके पास आपके पास वीवो का, ओप्पो का फ़ोन है, सैमसंग वगैरह का फ़ोन है तो आपको देखने को मिलेगा सिस्टम मैनेजमेंट। और आपका MI का पोको है तो आपको कनेक्शन शेयरिंग देखने को मिलेगा। रियलमी का है तो आपको कनेक्शन शेयरिंग या शेयरिंग कनेक्शन, इस दोनों बात को आप लोग को ध्यान रखना है। तो जहाँ भी आपको कनेक्शन शेयरिंग देखने को मिले, खोलना नहीं मिलता है तो आपको देखने मिलेगा सिस्टम मैनेजमेंट। तो इस पर आप लोग क्लिक करना है। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद तो नीचे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है रीसेट ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना। और इस पर से क्लिक करेंगे और यहाँ देखने मिलता है आपको रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ कुछ नहीं करना, आपको देने मिलता है रीसेट वाईफाई, मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ। इस ब्लूटूथ पे क्लिक करना और ब्लूटूथ पासवर्ड डाल के, यहाँ फ़ोन का पासवर्ड डाल के एक बार आपको फ़ोन का आप लोग को ब्लूटूथ को आप लोग को रीसेट करना। पहले आपको क्या करना, आपको फ़ोन का ब्लूटूथ को रीसेट करना। इसके बाद क्या करना, अगर आपके पास कोई भी कंपनी का ब्लूटूथ है तो इसमें दो लाइट जलता है, एक लाइट आपका चार्ज का, एक आपका कनेक्ट का। तो यहाँ आपको कॉर्नर पे इसका सेंसर लगा हुआ है। तो सेंसर आपका बटन में, ठीक है, सेंसर है तो उसको आप लोग इतना देर तक आपको दबा के रखना है जब तक आपका ये लाइट आपका ऑफ ना हो जाए। आप देख पा रहे इसका लाइट ऑफ हो गया है। आपको 5 सेकंड 6 सेकंड इतना देर तक आपको दबा के रखना है। इतना करने के बाद या फिर से आपको इतना देर तक दबा के रखना है जब तक इसका लाइट ऑन ना हो जाए, इसी के इसको आप लोग को एक बार रीसेट करना है। आपका 2 काम हो गया। अब आपका एक काम बचा है, आपको यहाँ से बैक आना है। जैसे आप लोग को बैक आ जाएंगे, इसको यहाँ से हम बंद करते हैं। बंद करने के बाद तो देखिए मैं लाइट जलने की स्टार्ट हो गया। तो सिंपली इस पे आप लोग क्लिक करना और इस पे से आप लोग ऐसे करना और ब्लूटूथ मोड डिवाइस पे चले लेना। तो जैसे आप लोग को ब्लूटूथ मोड डिवाइस सेक्शन पे चले जाएंगे तो ये देखिए मेरा कनेक्ट हो गया। आप लोग देख पा रहे हैं कनेक्ट हो गया। कनेक्ट होने के बाद आपको कॉर्नर पे देखने को मिलेगा आपको एक सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको आ जाएगा आपको ऑडियो डिवाइस टाइप, इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपका स्पीकर पे है तो हेडफोन पे है, कार पे है, इससे कुछ भी है तो आपको देना है नो सेट पे क्लिक करना। आपको नो सेट पे क्लिक करना। नो सेट पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ देखने को मिलता है आपको फ़ोन कॉल, और इसको आप लोग को बंद कर देंगे तो आपको जैसे गाना वगैरह बजाएंगे तो सब होगा, लेकिन आपका कॉल पे ब्लूटूथ पे आपका बात नहीं होगा, उसमें आवाज़ नहीं आएगा। और आप लोग को मीडिया ऑडियो को आप लोग को बंद कर देंगे तो इससे क्या होगा कि आप लोग जैसे कॉल पे बात होगा लेकिन इस पे आपका साउंड है लेकिन इसमें आप लोग को आवाज़ नहीं आएगी। जैसे गाना बजाएंगे, वीडियो वगैरह देखेंगे, इसमें आवाज़ नहीं आएगी, सिर्फ ओनली कॉल पे बात होगा। तो आप लोग एक चीज़ को आप लोग देखना, अगर आप लोग के फ़ोन में ये मीडिया ऑडियो और ये आपका बंद है तो इसको आप लोग को चालू करना है। चालू करने के बाद क्या करना, एक बार इसको आप लोग को डिस्कनेक्ट करके इसको फॉरवर्ड करना। फॉरवर्ड करने के बाद आपको इसको क्या करना, आप लोग को दोबारा से इसको आप लोग कनेक्ट कर देना है। आप लोग देख पा रहे हैं इस पे से क्लिक करेंगे तो यहाँ से आएगा। आप लोग देख पा रहे हैं मेरा कनेक्ट हो गया, मुझे कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड आप लोग इस तरह दोस्तों आप लोग अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर लें। एक बार आप फ़ोन को पावर बटन दबा के इसको रिस्टार्ट करें तो आपका ऑटोमेटिक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग इस तरह प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ा सा हेल्पफुल लगा हो तो आप लोगों को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि दोस्तों इस तरह के वीडियो अपलोड होते रहता है। और इस रिलेटेड कोई प्रॉब्लम देखने को तो आप लोग कमेंट कर, इस पर हम 100 वीडियो बना देंगे फ्रेंड।